हेलो दोस्त, स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। आज हम लोग बात करेंगे RJ45 को कनेक्ट कैसे करें। दोस्त, अगर चैनल पर आप पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, ताकि मैं और कोई वीडियो बनाऊं तो आपके पास आए। और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो हम लोग अब क्या करेंगे, पेड़ को छील लेंगे, अलग कर लेंगे। कटर नहीं है मेरे पास, इसलिए नाइफ से काम चला रहा हूँ। नाइफ भी सही से काम नहीं कर रहा। पेड़ हम छील लिए, इसको निकाल देंगे। इसमें एक डोरी है, वो डोरी काट लेंगे। कटर नहीं है, पेड़ कटर रहता तो अच्छा रहता। काट लिए। बीच में एक प्लास्टिक का वो सेफ्टी रहता, उसको भी काट लेंगे। इससे नहीं कट रहा है, नहीं कट रहा है इससे। क्रिपिंग टूल से ही काट लेते हैं, इसमें एक ऑप्शन है काटने का। चलो काट लिए। अभी हम क्या करेंगे, 8 पेड़ को अलग अलग करेंगे। पहले इसको कर लेते हैं, ऑरेंज वाइट को कर लिए पहले। उसके बाद ब्लू वाइट को कर लेते हैं। ये कलर कोडिंग करने के लिए थोड़ा इजी रहता है, अगर याद हो गया तो सही रहेगा वो। चलो इसको भी अलग कर लेते हैं, ग्रे वाइट को। अब ग्रीन वाइट को कर लेते हैं अलग। अभी हम कैमरा का एक लंकी है, उससे पूरा सीधा कर लेते हैं। 8 पेड़ को सीधा कर लेते हैं थोड़ा, ताकि मिलाने में इजी हो। अभी हम कलर कोड, ध्यान से सुनिए कलर कोड। पहले ऑरेंज वाइट लेंगे, फिर ऑरेंज लेंगे, फिर ग्रीन वाइट लेंगे, फिर ब्लू लेंगे, फिर ब्लू वाइट लेंगे, फिर ग्रीन लेंगे, फिर ग्रे वाइट लेंगे, फिर ग्रे लेंगे। अब इसको कट कर लेते हैं। अब RJ45 को जो कनेक्टर एरिया है ना, उसको ऊपर ले लेंगे और अंदर डाल देंगे। जो लॉक है वो नीचे रखेंगे, अंदर डाल के क्रिम्प कर देंगे। ये हो गया हमारा, रेडी हो गया केबल। देखो RJ45 कनेक्ट हो गया ये। अब इसको हम यूज कर सकते हैं कैमरा में।